दृश्य देखाउछन्ति जे समुद्रर किभଳି दृश्य रहिछि ता सहित पागरे परिवर्तन किभଳି होइछि ए सबु अपडेट आमे आपनकु सकाळु सकाळु दउछु ता सहित आगकु मध्ये आमे टिकनी खबर मध्ये आपनक पाखरे पहुंचाइबु ता सहित आम प्रतिनिधि मध्ये लगातार प्रयास जारी रखिछन्ति एवं विभिन्न स्थानर दृश्य आमे आपनक ठारे पहुंचाउछु देखाइ पारुछु एवं ता सहित आ गोटे कथा कहबा अम्फान प्रभाव सकाळु सकाळु देखिबाकु मिलिछे। राजधानी भुवनेश्वर राति तमाम लगी रही वर्षा पवन अम्फान प्रभाव में सकाळु मध्य वर्षा पवन होउछि एने अधिक सूचना देउछन्ति आम प्रतिनिधि दुश्मन बेहेरा। देखो सुपर साइक्लोन अम्फान वर्तमान धीरे धीरे आग को माड़ी आसुछि जहां आम पाखे ताजा सूचना रही पाणीपाग विभाग पक्षरु पाखापाखि 125 किलोमीटर दूर रे पारादीप ठारू 125 किलोमीटर दूर रे रही सेहीपरि दीघारू 250 किलोमीटर पाखापाखि दूर रही मोटामोटी भाव में कहीपर जो आकलन करा जायछि वर्तमान सुधा पाणीपाग विभाग पक्षरु जो आकलन करा जायछि एवं ताहा समय अनुसार चली एवं तार गतिपथ बढ़िबार लगी तेबे वर्तमान जहाँ अपडेट सूचना रही पारादीप रे पाखापाखि 105 रु 110 किलोमीटर बेगर पवन बहुतवा बेले जो रही गोपालपुर रे पाखापाखि 100 किलोमीटर बेगर पवन बहुची सेहीपरि कहीपर भुवनेश्वर में 60 रु 70 किलोमीटर बेगर पवन बहुतवा बेले आमर रही जो कोस्टाल बेल्ट एरिया रे पाखापाखि 60 रु 90 किलोमीटर बेगर पवन बहुची गजपति गंजाम पुरी बालेश्वर बारिपदा जो मयूरभंज केन्दुझर प्राय अधिकांश जगार 60 रु 80 किलोमीटर बेगर पवन बहुची तेबे जहां आम पाखे ताजा सूचना रही भुवनेश्वर स्थिति मु वर्तमान देखाइबा चाहिए देखिपे ये हूँ पवनर बेग पाखापाखि भुवनेश्वर रे 60 रु 70 किलोमीटर बेगर रही रास्ता घाट खाली रही जो कहुपर जे जो राज्य सरकार पक्षर से समस्त प्रकार पदक्षेप नि सबु जगार अड्राफ्ट टीम एनडीआरएफ एवं फायर ब्रिगेड मुतयन हो रही सुरक्षा दृष्टिकोण समस्त प्रकार पदक्षेप नि कि राजधानी अनेक समय हुए वर्षा हेले जो वाटर लगिंग हो जाए तेणु ताकू नजर रखी बीएमसी पक्षर समस्त प्रकार पदक्षेप नि देखिपे वर्तमान जहाँ अपडेट रही पाणीपाग विभाग पक्षर कहवाई चाहिए जे पारादीप 125 किलोमीटर दूर रे बात्या अम्फान सुपर साइक्लोन बात्या अम्फान रही जो दीघारू 245 रु 50 किलो दूर रे रही तेबे भुवनेश्वर में तार किसी प्रभाव देखापी मिलूँ से कोस्टाल बेल्ट रे जो गजपति गंजाम पुरी खोर्धा बालेश्वर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर भद्रक एवं मयूरभंज रे यार विपुल परिमाण रे वर्षा होउछि तार प्रभाव देखापी मिलूँ आग को बढ़ी बढ़ी चली वर्षार परिमाण आग को बढ़िबा बोली पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाइछि। भुवनेश्वर कैमरा पर्सन बसंत सह दुष्मंत बेहरा News7।